नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube चैनल टेक्निकल एकेडमिक में। जैसे कि दोस्तों आज मैं आपको सिखाने वाला हूं कि अगर लैपटॉप की साउंड अगर चली जाती है, विंडो 10 हो, विंडो 7 हो, कोई सा भी लैपटॉप हो, अगर आपकी उसकी वॉल्यूम जो चली जाती है, वो 2 कारणों से जाती है। कभी-कभी तो ऐसा होता है कि जो आपका लैपटॉप या स्पीकर होता है, उसमें क्या हो जाता है, वो खराब होने की वजह से मतलब किसी चीज़ में प्रॉब्लम होने की वजह से चली जाती है और कभी-कभी आपकी टेक्निकल प्रॉब्लम भी हो जाती है, जिससे कि आपकी वॉइस चली जाती है। तो उसके लिए आपको कुछ नहीं करना है, सबसे पहले तो आपको अपने लैपटॉप को ओपन कर लेना। लैपटॉप ओपन करने के बाद आपको यहाँ दिख रहा होगा सर्च बार में नीचे मतलब विंडो के ऑप्शन में नीचे जहाँ मेरा वो चल रही है, ठीक है? जहाँ ये बिंदी चल रही है इस पर आपको क्या लिखना कंट्रोल पैनल देखिएगा CANT। ये कंट्रोल पैनल लिखते हैं आपको जैसे इस प्रकार का आएगा तो आपको इस पर क्लिक कर देना। जैसे कि आप इस पर क्लिक करोगे तो उसके बाद आपको यहाँ दिखाई देगा साउंड का ऑप्शन, ठीक है? आपको साउंड का ऑप्शन दिखाई देगा तो साउंड के ऑप्शन पर क्या कर लेना है, क्लिक कर देना है। देखिए जैसे ही आप साउंड के ऑप्शन पर क्लिक करोगे तो आपको यहाँ इस प्रकार का इंटरफेस दिखाई देगा और इस प्रकार का इंटरफेस का मतलब है जो से आपको राइट का क्लिक दिखाई दे रहा है तो इसका मतलब आपकी वॉइस सही है। अगर आप चेक करना चाहते हो तो आपको राइट के ऑप्शन पर क्लिक करना, क्लिक करने के बाद आपको टेस्ट करना चाहते हो तो आपको देखेगा चेक करके दिखा दूँ, देखेगा मेरी वॉल्यूम बिल्कुल सही है क्योंकि ये आपको साउंड सुनाई दे रहा है। उसके बाद अगर आप इसमें और सेटिंग करना चाहते हो, अगर ये इस प्रकार का ऑप्शन नहीं आ रहा तो आपको क्या करना है, राइट के ऑप्शन पर क्लिक करना है और जो यहाँ दिख रहा होगा एक टेस्ट का ऑप्शन, ये तो टेस्ट करके देखा कि आपका सही है और यहाँ दिख रहा है आपको डिसेबल, ठीक है? डिसेबल का मतलब है अगर मैं इस पर क्लिक करूँगा तो अब ये मेरी वॉइस क्या हो चुकी है, बंद हो चुकी है। अगर मैं इसको टेस्ट करके देखूँगा, ठीक है, तो अब टेस्ट पेस्ट का कोई ऑप्शन नहीं आ रहा। तो आपको इस प्रकार का ऑप्शन दिखाई देगा जब आपके साउंड नहीं आएगी। तो आपको कुछ नहीं करना है, इस पर एक बार राइट क्लिक करना है, राइट क्लिक करने के बाद आपको यहाँ इनेबल का ऑप्शन दिखाई दे देगा, वो इनेबल का। तो आपको जैसे ही आप इनेबल करोगे तो आपकी आवाज़ जो साउंड है वो वापिस आ जाएगा, ठीक है? आपको ये जानकारी बहुत अच्छे तरीके से हम बता रही हूँ, बस आपको कुछ नहीं करना। जब आपका लैपटॉप होगा तो आपको इस प्रकार का जैसे कि आपको यहाँ डिसेबल मतलब इस प्रकार का ऑप्शन दिखाई देगा। अगर आप अपने मोबाइल लैपटॉप में कोई भी गाना, साउंड कुछ भी सुनोगे, तो आपकी वॉइस बाहर नहीं आएगी। बस आपको जब इस प्रकार के इंटरफ़ेस पर जब आप आओगे तो आपको क्या करना है, इस पर राइट क्लिक करना है, राइट क्लिक करने के बाद आपको इनेबल का ऑप्शन दिखाई देगा, इनेबल ऑप्शन दिखाई देने के बाद आपको इस पर क्लिक कर देना। क्लिक करने के बाद आप इसको चेक करके देख सकते हैं यहाँ टेस्ट से आपकी साउंड आई है या नहीं। तो आपको जैसे ही टेस्ट पर ऑप्शन पर क्लिक करोगे तो आपकी साउंड वापस आ चुकी है। अब आपको क्या करना है, अगर इसमें और जानकारी बताऊँ आपसे, ठीक है? अगर आपको इसमें और जानकारी देना चाहूँ, तो आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ आपको रिकॉर्डिंग दिख रहा होगा, साउंड दिख रहा होगा, तो इस पर क्लिक करने के बाद आपको ये मतलब जो भी चीज़ें हैं, इनसे तो कोई फ़र्क नहीं है, जब आपकी साउंड तो बिल्कुल क्लियर है, तो इसका मतलब आपकी साउंड आपके लैपटॉप में आ चुकी होगी। तो देखिएगा आपसे यही आशा करता हूँ ये जानकारी आपको पसंद आई होगी और जानकारी पसंद आई हो, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पर फर्स्ट टाइम हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन दबा लेना। जिससे क्या होगा कि आपको आने वाला नोटिफ़िकेशन टाइम टू टाइम मिलता रहेगा। तो चलिएगा फिर मिलते हैं आपसे किसी नेक्स्ट वीडियो में अच्छे से टॉपिक के साथ। जब तक के लिए बाय, टेक केयर, ऑल द बेस्ट, जय हिंद, जय भारत।